नमस्कार, आप सभी का स्वागत है दोस्तों यूट्यूब चैनल वेदर हरियाणा पर। इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आने वाले आगामी 4 दिनों में हरियाणा के उत्तरी हिस्सों से लेकर मध्य पूर्वी और पश्चिमी भागों तक किस प्रकार का मौसम रहेगा। दोस्तों 25 मार्च के दिन जो पहाड़ी इलाकों पर पश्चिमी विक्षोभ है, ये आने वाले 5 से 6 दिनों तक सक्रिय रहने की संभावना है, लेकिन इसका असर मैदानी भागों पर बिल्कुल भी नहीं देखा जाएगा। 25 मार्च के दिन हरियाणा के जो पश्चिमी जिले हैं, हिसार, सिरसा, फतेहाबाद, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी और कुछ दक्षिणी भाग, गुरुग्राम, फरीदाबाद, पलवल, मेवात, जिंदराना, तमाम भागों पर अरब सागर की तरफ से आने वाली शुष्क हवाओं के कारण मौसम साफ रहेगा और उत्तरी हरियाणा के भागों पर भी मौसम साफ रहने की संभावना है। तापमान के बारे में बात करते हैं कि 25 मार्च के दिन हरियाणा के भागों पर कितना तापमान रहेगा। दिन के अधिकतम तापमान में 2 डिग्री सेल्सियस तक का इजाफा और रात के तापमान में लगभग 3 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट देखी जाएगी। 26 मार्च के मौसम के बारे में बात करने वाले हैं। 26 मार्च के दिन कितना बदल सकता है हरियाणा का मौसम। दोस्तों इस बार मार्च का महीना काफ़ी ज़्यादा सूखा रहा, लेकिन अप्रैल के पहले सप्ताह में ही अनुमान है कि बारिश की गतिविधियां देश भर में शुरू हो सकती हैं, क्योंकि अरब सागर की नमी वाली हवाएं और कुछ बंगाल की खाड़ी की तरफ से नमी वाली हवाओं के कारण देश भर में बारिश की संभावनाएं देखी जाएंगी। 26 मार्च के दिन भी हरियाणा के जो उत्तरी रीजन है, करनाल से लेकर सोनीपत, पानीपत, रोहतक, अंबाला, कुरुक्षेत्र के भागों पर अरब सागर की तरफ से आने वाली शुष्क हवाओं के कारण मौसम साफ रहेगा। साथ ही साथ दोस्तों पश्चिमी हरियाणा और दक्षिणी हरियाणा के एक बड़े हिस्सों पर भी मौसम साफ देखा जाएगा और बारिश की गतिविधियां बिल्कुल भी नहीं देखी जाएंगी। तापमान के बारे में बात करते हैं कि 26 मार्च के दिन हरियाणा के भागों पर कितना तापमान रहेगा। दिन के अधिकतम तापमान में लगभग 3 डिग्री सेल्सियस तक का इजाफा हो सकता है और रात के तापमान में लगभग 4 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट देखी जाएगी। 27 मार्च के मौसम के बारे में बात करें, 27 मार्च के दिन क्या कुछ मौसम में मेजर परिवर्तन आ सकते हैं। दोस्तों 27 मार्च के दिन भी हरियाणा के भागों पर सिमिलर कंडीशन देखी जा रही है। मेजर परिवर्तन बिल्कुल भी नहीं है। मेजर परिवर्तन ये देखे जाएंगे कि अगर एक लंबे इंतजार के बाद बारिश की गतिविधियां शुरू होती हैं तो टेम्परेचर सामान्य से ऊपर पहुंचेगा, जिसके कारण तेज गर्मी का सामना करना पड़ सकता है हरियाणा के क्षेत्रों को। लेकिन 27 मार्च के दिन जो हरियाणा के पश्चिमी रीजन है, सिरसा, हिसार से लेकर महेंद्रगढ़, चरखी दादरी और इधर दक्षिणी भाग, गुरुग्राम, फरीदाबाद, पलवल, मेवात, जिंदराना, इन समूचे भागों पर उत्तर पश्चिमी शुष्क हवाओं के कारण मौसम साफ रहने के आसार हैं। तापमान के बारे में बात करें कि 27 मार्च के दिन हरियाणा के भागों पर कितना तापमान रहेगा। दिन के अधिकतम तापमान में 1 से लेकर 2 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट और रात के तापमान में भी 3 डिग्री सेल्सियस तक का इजाफा होने के आसार हैं। आगे बात करते हैं 28 मार्च के मौसम के बारे में बात। दोस्तों अगर ये पश्चिम विक्षोभ आप सभी मॉडल के अनुसार दिख रहा है, अगर ये पश्चिम विक्षोभ और ज़्यादा सक्रिय और प्रभावशाली होता तो इसके चलते मैदानी भागों के मौसम में उतार चढ़ाव और परिवर्तन देखे जा सकते थे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये उत्तर दिशा की तरफ आगे की तरफ बढ़ रहा है, जिसका इम्पैक्ट सिर्फ पर्वतीय क्षेत्रों पर देखने को मिलेगा। मैदानी क्षेत्रों पर बिल्कुल भी बारिश होने की संभावना देखी नहीं जाएगी। 28 मार्च के दिन भी हरियाणा के ज़्यादातर हिस्सों पर अरब सागर की तरफ से और कुछ उत्तर पश्चिमी शुष्क हवाओं के कारण मौसम साफ रहेगा। करनाल से लेकर सोनीपत, पानीपत, रोहतक, अंबाला, कुरुक्षेत्र, इन भागों पर भी बारिश होने की संभावना नहीं है और ना ही दोस्तों दक्षिणी हरियाणा और पश्चिमी हरियाणा, इन समूचे क्षेत्रों पर सिमिलर कंडीशन देखी जा सकती है। तापमान के बारे में बात करते हैं कि 28 मार्च के दिन हरियाणा के भागों पर कितना तापमान रहेगा। दिन के अधिकतम तापमान में 1 डिग्री सेल्सियस तक का इजाफा और रात के तापमान में 2 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट देखी जाएगी। 29 मार्च के मौसम के बारे में बात करने वाले हैं। 29 मार्च के दिन ऑल ओवर हरियाणा के हिस्सों पर किस प्रकार का मौसम रहेगा। जो पहाड़ी इलाकों पर मध्यम स्तर का पश्चिमी विक्षोभ था, वो कमज़ोर होकर आगे की तरफ बढ़ गया है, जिसके चलते पहाड़ी इलाकों पर भी बारिश होने की संभावना नहीं है। लेकिन दोस्तों अरब सागर की तरफ से तेज़ी से गर्म हवाएं चलेंगी, जिसके कारण जो मैदानी क्षेत्र के भाग हैं, इन क्षेत्रों पर तेज गर्मी पड़ने की संभावना भी मॉडल के अनुसार देखी जा सकती है। 29 मार्च के दिन भी हरियाणा के ज़्यादातर हिस्सों पर मौसम साफ रहेगा। बारिश की गतिविधियां दूर दूर तक देखी नहीं जा सकती है, चाहे उत्तरी हिस्से हों या फिर मध्य पूर्वी पश्चिमी हिस्से हों, तमाम हिस्सों पर मौसम साफ ही बना रहेगा। तापमान के बारे में बात करते हैं कि 29 मार्च के दिन हरियाणा के भागों पर कितना तापमान रहेगा। दिन के अधिकतम तापमान में सिर्फ दोस्तों अभी तक तो हम सिर्फ बारिश से संबंधित जानकारी के बारे में बात कर रहे थे, लेकिन अब हम बात करेंगे कि
29 मार्च के दिन हरियाणा के भागों पर दिन का अधिकतम तापमान कितना रह सकता है और किन जिलों में सबसे ज़्यादा तापमान रहने की संभावना है। जो हरियाणा के पश्चिमी और दक्षिणी रीजन है, इन भागों पर गर्म हवाएं काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से पहुंचेंगी, जिसके चलते हिसार, सिरसा, फतेहाबाद, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी इन क्षेत्रों पर 36 से लेकर 37 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रहने की संभावना है, जो सामान्य से 3 डिग्री सेल्सियस ऊपर पहुंचेगा। और वहीं जो दक्षिणी हरियाणा के ज़िले हैं, फरीदाबाद से लेकर पलवल, मेवात, जिंदरावना, गुरुग्राम, इन भागों पर भी दिन का अधिकतम तापमान 35 से लेकर 36 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। और कुछ भाग ऐसे भी रहने वाले हैं जिन भागों पर 29 मार्च के दिन सामान्य तापमान बना रहेगा, जैसे कि हरियाणा के उत्तरी क्षेत्र। इन क्षेत्रों पर दोस्तों 29 मार्च के दिन सामान्य तापमान रिकॉर्ड किया जा सकता है। रात के न्यूनतम तापमान के बारे में बात करें कि 29 मार्च के दिन हरियाणा के भागों पर रात का न्यूनतम तापमान 22 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। 30 मार्च के मौसम के बारे में बात करने वाले हैं। 30 मार्च के दिन क्या कुछ मौसम में मेजर परिवर्तन आ सकता है। देखिए, 30 मार्च के दिन भी हरियाणा के मौसम में बिल्कुल भी मेजर परिवर्तन नहीं है और ना ही बारिश की संभावना नज़र आ रही है। अगर अरब सागर सक्रिय होता है तो बादलों की उमड़ घुमड़ के साथ तेज बारिश की गतिविधियां हरियाणा के भागों पर शुरू हो सकती थी, लेकिन दोस्तों वर्तमान समय में अरब सागर भी कमज़ोर बना हुआ है और बंगाल की खाड़ी भी शांत है, जिसके चलते गंगा के मैदानी इलाकों पर सूखा मौसम बना हुआ है। सिर्फ शुष्क हवाएं तेजी से चलने की संभावना है। 30 मार्च के दिन भी हरियाणा के ज़्यादातर हिस्सों पर मौसम साफ रहेगा, चाहे पश्चिमी हिस्से हों या फिर मध्य पूर्वी उत्तरी हिस्से हों, तमाम हिस्सों पर मौसम साफ देखा जा सकता है। अभी तक दोस्तों हम सिर्फ बारिश से संबंधित जानकारियों के बारे में बात कर रहे थे, लेकिन अब हम बात करेंगे कि 30 मार्च के दिन हरियाणा के भागों पर दिन का अधिकतम तापमान कितना रहेगा और किन जिलों में सबसे ज़्यादा तापमान रहने की संभावना है। दोस्तों, जो उत्तरी हरियाणा के क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों पर टेम्परेचर अब सामान्य से ऊपर पहुंचेगा, क्योंकि गर्म हवाएं और कुछ पर्वतीय क्षेत्रों की तरफ से शुष्क हवाओं के कारण टेम्परेचर सामान्य से ऊपर पहुंचने के आसार हैं। सोनीपत, पानीपत, रोहतक, अंबाला, कुरुक्षेत्र के भागों पर दिन का अधिकतम तापमान लगभग 35 से लेकर 36 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है, लेकिन पश्चिमी हरियाणा और दक्षिणी हरियाणा के इलाकों पर टेम्परेचर 2 डिग्री सेल्सियस तक कम हो जाएगा। यानी हिसार से लेकर सिरसा, फतेहाबाद, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी के इलाकों पर दिन का अधिकतम तापमान 33 से लेकर 34 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। और जो दक्षिणी हरियाणा के जिले हैं, गुरुग्राम, फरीदाबाद, पलवल, मेवात, जिंदरावना, इन क्षेत्रों पर 34 से लेकर 35 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। रात का न्यूनतम तापमान भी लगभग 20 से लेकर 21 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। आप सभी से मैं निवेदन करता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।